हेलो फ्रेंड्स, आज आपका फिर एक बार स्वागत है मेरे स्मार्ट विज चैनल पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। मैंने फिर से आपके लिए एक नया प्रोडक्ट लाया हूँ जो आपको यूट्यूब पे शायद ना मिले। ब्लिट्स वुल्फ नाम के ये ईयरपॉड्स है, अपने ट्विन ईयरपॉड्स है, जिसका मॉडल नंबर है BWFYE2। ठीक है, तो इस तरीके का मैंने बैंगलुरु से मंगवाया। आने में बहुत टाइम लगा है, कैश ऑन डिलीवरी था इसलिए मैंने मंगवाया है। इसकी प्राइस मुझे करीबन पड़ी 2000 तक। बाकी यहाँ पे ऐसे बॉक्स में बाहर में कुछ लिखा नहीं है ज़्यादा। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 और ट्रांसमिशन रेंज दिया है 33 फीट, और प्ले टाइम 3 आवर्स और 12 आवर्स का इसका चार्जिंग बॉक्स है। बॉक्स में है ये। बैटरी कैपेसिटी 50 mAh दिखाया गया है और 500 mAh चार्जिंग बॉक्स है, यानी बॉक्स आप कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं और वही आगे में इसको चार्ज करेगा। इस तरीके से ये अभी जो नया सिस्टम चालू है इस तरीके से ये है। तो हम जल्दी से देख लेते हैं कि बॉक्स में है क्या। और सिंपल सा बॉक्स है, आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे USB का ये जो अपना केबल दिया गया है, इसमें ये बॉक्स है और ये ट्विन पॉड्स का चार्जिंग या चार्जिंग केस है। इसको अपन ओपन करेंगे तो ये दोनों है, लेफ़्ट और राइट। ठीक है, तो इसको थोड़ा साइड में रख देते हैं। यहाँ पे नॉर्मली आपको दिया क्या गया है, ये नॉर्मली एक केबल है, USB केबल, जो चार्जिंग के लिए काम में आती है। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे बॉक्स में तो दूसरा आपको यहाँ पे नॉर्मल सा मैनुअल मिलता है, जो हमको पता है क्योंकि ये नॉर्मली वैसे ही प्ले करता है जैसे बाकी के हैं। तो हम ये बाजू में रख देते हैं जल्दी से। और इसको हम अगर देखेंगे तो यहाँ पे ये मैग्नेटिक जैसा है, आप इसको डालेंगे तो खुद ही अंदर चला जाएगा। इसको भी वैसा ही है, लेफ़्ट और राइट। यहाँ पे अच्छी चीज़ क्या है मैं आपको बताता हूँ। मैंने नॉइज़ के भी डाले थे। नॉइज़ में आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे ये नहीं था। ये जो है ना, ये फिक्सिंग जो है नाक में का, सॉरी नोज़ ईयर में अपना जो फिक्सिंग होता है, ये यहाँ पे नहीं है। तो जो अच्छी बात है, यहाँ पे है और यहाँ पे भी है। तो इससे फिटिंग काफ़ी बढ़ जाती है, जो अच्छी बात है। तो हम देख लेते हैं कि इसको ऑन करने के बाद वही है प्रोसेस। आपको राइट को ऑन करना है लॉन्ग प्रेस करके। जैसे हम इसको ऑन कर देते हैं, अभी ये चार्जिंग से मैंने उठाया इसलिए ऑन था। तो ये ऑन होने के बाद, अभी ये ऑन होने के बाद आपको एक साउंड सुनाई देगा और आपको दूसरी तरफ से भी इसको ऑन करना है, लेफ़्ट को भी। तो ये दोनों पेयरिंग में चले जाएंगे मिलके। तो ये ऑटोमेटिक होता है, इसमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है, आपको कुछ सिर्फ लगाना है। तो ये अभी पेयरिंग मोड में चले गए हैं। तो इसको मैं अपना अभी मोबाइल से कनेक्ट कर देता हूँ और हम हमेशा की तरह लेपल माइक यहाँ पे इसके पास लेके जाके इसका साउंड सुनेंगे कि ये एक्ट कैसे हो रहा है या इसका साउंड कैसा है। ठीक है, तो जल्दी से हम वो भी कर लेते हैं, साउंड टेस्ट। देखिए इस तरीके का आएगा, BWFY2R करके आ रहा है अभी। ये पेयरिंग में पेयर कर दिया है मैंने इसको। ठीक है, R लिखा है, यानी शायद राइट कनेक्ट हो चुका है। लेफ़्ट कनेक्ट होने के लिए आपको लेफ़्ट भी ऑन करना है और वेट करना है। तो ये अभी दोनों कनेक्ट हो चुके हैं। आर यहाँ पे ऐसे लिख के आ रहा है। मुझे लगा है राइट लेफ़्ट के लिए स्पेशल मेंशन किया होगा, मगर ऐसा नहीं है, मैंने चेक कर लिया है। अभी मैं आपको फंक्शन समझा देता हूँ। अगर आप इसको राइट में जो है आप इसका एक बार स्विच करेंगे तो आपका सॉन्ग जो है वो अगला वाला प्ले होगा, नेक्स्ट सॉन्ग प्ले होगा। और लेफ़्ट में अगर आप दबाएंगे वो स्विच तो आपका सॉन्ग प्रीवियस सॉन्ग प्ले होगा, जो काफ़ी अच्छा है। लेफ़्ट और राइट आपको याद रखना है, बस यही करना है। तो जल्दी से हम एक सॉन्ग प्ले कर लेते हैं। एक सॉन्ग की रिकॉर्डिंग मैं आपको थ्रू लेपल माइक सुना रहा हूँ। तो इस तरीके से ये था सॉन्ग की टेस्ट एक।
तो अगर ये देखिए नॉइज़ के साथ अगर आप कंपेयर करेंगे तो काफ़ी 19-20 का फ़र्क है। 19 पॉइंट आप ब्लिट्ज़वुल्फ को देंगे और 20 पॉइंट आप नॉइज़ जैसे ब्रांड को देंगे। तो ब्रांड में कोई ख़राबी नहीं है, आप ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपको थोड़ा सा चेंज चाहिए तो आप ये ले सकते हो। अगर हम अभी हमारे ये राइट हैंड में जो है मेरे, अभी ये मैंने प्रेस कर दिया तो देखिए ये प्ले और पॉज हो गया, और यहाँ पे मैंने फिर से कर दिया तो ये चालू हो गया। मगर आप ऐसे लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो सॉन्ग चेंज हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से मैं अगर लेफ़्ट कर दूंगा तो फिर से वो सॉन्ग प्ले होगा। तो इस तरीके से वर्क कर रहा है। इससे आप कॉल भी रिसीव कर सकते हो। और तो कुछ नहीं, मगर यही मैंने आपको सिर्फ बताना था कि ब्लिट्ज़वुल्फ के कैसे है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज़।